हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। जैसे कि हम सब जानते हैं नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार में हम डायरेक्ट टैबलेट ले लेते हैं, जिसकी वजह से हमारा बुखार तो खैर ख़त्म हो जाता है, लेकिन इसके अलावा हमारा जो फ्लू रुक जाता है तो हमारे सर में बहुत शदीद किस्म का दर्द स्टार्ट हो जाता है। नाक ब्लॉक हो जाता है, कान बंद हो जाते हैं, सीटियों की आवाज़ें आ रही होती हैं कान में, अजीब सी कंडीशन बनी हुई होती है। तो ये सब कुछ मेरे साथ भी चल रहा था। तो कल मैंने ये काढ़ा लिया है, बहुत फ़र्क हुआ है मुझे और सोचा आज मैं आपसे भी रेसिपी शेयर कर लूँ इसकी। ये मैंने 1 कप बनाना है, जिसकी ये आपने सारी चीज़ें देख लें। चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मैंने पैन में लिया है 1.5 कप पानी। थोड़े बबल आना स्टार्ट हो जाएँ तो हम ये चीज़ें अब मैं आपसे डिस्कस करती हूँ कौन-कौन सी चीज़ें हैं। तकरीबन 10 हमारे पास है काली मिर्ची, इसके अलावा आधी चम्मच है सफ़ेद ज़ीरा, कलवंजी है आधी चम्मच और दालचीनी हम लेंगे, छोटा पीस ले लें आप, और इसके अलावा 3-4 लौंग ले लें। 1 कप के लिए आई थिंक ये इनफ है। सब कुछ हम एक साथ डाल देंगे और जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता। ये लें, इसका कलर चेंज हो गया, ज़बरदस्त ब्राउन कलर आ गया है। अब हम इसको कप में निकाल देंगे और कप में उसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्या चीज़ इसमें ऐड करनी है, जिसकी वजह से आपको सुकून मिल जाएगा। कप में हमने ऐड कर दिया और अब आपने 1 चम्मच इसमें शहद डालना है। शहद नहीं है आप स्किप कर सकते हैं, इसमें आप